ਗੁਰੂ ਕੋਲ ਬੜੀਆਂ ਦਾਤਾਂ ਨੇ ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਦਾਤ ਪਤਾ ਕਿਹੜੀ ਏ? ਦੁੱਧ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਪੁੱਤ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਖਾਸ ਦਾਤ ਜਿਹੜੀ ਹਰ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਲੈ ਸਕਦਾ, ਉਹ ਹੈ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦੀ ਦਾਤ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਦਾਤ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਉਹ ਗੁਰੂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬਣਦੇ ਪਰ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਤਿਕਾਰੇ ਹੋਏ ਬਣਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਸ਼ਹੀਦ ਭਾਈ ਜਸਵੰਤ ਸਿੰਘ ਖਾਲੜਾ ਦੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸੰਤਾਪੇ ਸਮਿਆਂ 'ਚ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਅਤੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਚੁਣਨ ਦਾ ਸਵਾਲ ਆਇਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕੀਤਾ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਸਮਿਆਂ ਦੇ ਸਨਮੁੱਖ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਹਾਕਮਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰੀ ਬੁੱਚੜਖਾਨੇ ਵਿੱਚ ਬਦਲ ਕੇ ਮੀਰ ਮੰਨੂ ਅਤੇ ਜ਼ਕਰੀਆ ਖਾਨ ਦੇ ਜ਼ੁਲਮਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਮਾਤ ਪਾ ਦਿੱਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਸਮਿਆਂ 'ਚ ਭਾਈ ਜਸਵੰਤ ਸਿੰਘ ਸਰਕਾਰੀ ਬੁੱਚੜਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਅਣਖ ਦਾ ਸਰਨਾਮਾ ਬਣ ਕੇ ਬੁੱਕਦੇ ਰਹੇ। ਝੂਠੇ ਪੁਲਿਸ ਮੁਕਾਬਲੇ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਣਪਛਾਤੇ ਕਹਿ ਕੇ ਸ਼ਮਸ਼ਾਨ ਘਾਟਾਂ ਵਿੱਚ ਸਾੜੇ ਗਏ 25,000 ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਕਤਲ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੀ ਬੇਪਰਦ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹੱਕ ਸੱਚ ਲਈ ਜਾਨਾਂ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਯੋਧਿਆਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਆਓ ਇੱਕ ਝਾਤੀ ਇਸ ਮਰਜੀਬੜੇ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਤੇ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਮ 2 ਨਵੰਬਰ 1952 ਨੂੰ ਖਾਲੜਾ ਵਿਖੇ ਹੋਇਆ। ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਭਾਈ ਜਸਵੰਤ ਸਿੰਘ ਨਕਸਲਵਾੜੀ ਲਹਿਰ ਦਾ ਅੰਗ ਵੀ ਰਹੇ। ਉਹ ਫਰਵਰੀ 1974 ਵਿੱਚ ਨਾਗਾ ਰੈਡੀ ਗਰੁੱਪ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ। ਪੰਜਾਬ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਯੂਨੀਅਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਗਰਮੀ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਰਹੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੋਗੇ ਵਿੱਚ ਹੋਏ ਰੀਗਲ ਸਿਨੇਮਾ ਕਾਂਡ ਵਿੱਚ ਮੋਹਰੀ ਰੋਲ ਅਦਾ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਭਾਈ ਖਾਲੜਾ ਦਾ ਕਾਮਰੇਡਾਂ ਤੋਂ ਮੋਹ ਭੰਗ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਂਬਾ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਨਕਸਲੀ ਰਾਮ ਪਿਆਰਾ ਸਰਾਫ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਹੇਠ ਬਣਾਈ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਟਿਕ ਪਾਰਟੀ IDP ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਗਏ। ਭਾਈ ਖਾਲੜਾ ਨੇ ਪੰਚਾਇਤ ਸਕੱਤਰ ਦੀ ਸਰਕਾਰੀ ਨੌਕਰੀ ਵੀ ਕੀਤੀ, ਪਰ ਮਹਿਕਮੇ ਵਿੱਚ ਨਿੱਤ ਹੁੰਦੀ ਠੱਗੀ ਠੋਰੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਨ ਉਕਤਾ ਦਿੱਤਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨੌਕਰੀ ਤੋਂ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ। 1988 ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਮਸਲੇ ਦੇ ਹੱਲ ਲਈ ਜਨਤਕ ਰਾਏ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ IDP ਦੇ ਵਰਕਰਾਂ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਕਾਫਲਾ ਬਣਾ ਕੇ ਖਾਲੜੇ ਤੋਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੱਕ ਸਾਈਕਲ ਮਾਰਚ ਕੀਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਰਾ ਸੀ, ਖਾੜਕੂਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਪੰਜਾਬ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਕਰੋ। ਉੱਨੀ ਦੀਆਂ ਚੋਣ ਸਰਗਰਮੀਆਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ IDP ਨੂੰ ਸਿਧਾਂਤਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅਲਵਿਦਾ ਕਹਿ ਦਿੱਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਨਿਆਰੀ ਹਸਤੀ ਲਈ ਲੜਾਈ ਵਿੱਢਣ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਲਿਆ। ਭਾਈ ਜਸਵੰਤ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਆਹ 1981 ਵਿੱਚ ਬੀਬੀ ਪਰਮਜੀਤ ਕੌਰ ਨਾਲ ਹੋਇਆ। ਬੀਬੀ ਪਰਮਜੀਤ ਕੌਰ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੀ ਲਾਇਬ੍ਰੇਰੀ ਵਿੱਚ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਭਾਈ ਜਸਵੰਤ ਸਿੰਘ ਘਰੇਲੂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਸੁਰਖਰੂ ਸਨ। ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਾਸਪੋਰਟ ਨਵਿਆਉਣ 'ਚ ਢੁੱਚਰਾਂ ਡਾਹੀਆਂ, ਪਰ ਉਹ 11 ਮਈ 1991 ਨੂੰ ਇੰਗਲੈਂਡ ਜਾ ਪੁੱਜੇ। ਉਹ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਸਿੱਖਾਂ 'ਤੇ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਜ਼ੁਲਮਾਂ ਨੂੰ ਕੌਮਾਂਤਰੀ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਉਭਾਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਨ। December 1991 ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਕੱਚੀ ਸਿਆਸੀ ਠਾਰ ਲਈ ਅਰਜ਼ੀ ਦਿੱਤੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਭਾਈ ਖਾਲੜਾ ਨੇ 15 ਜੁਲਾਈ 1991 ਨੂੰ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਨੂੰ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖ ਕੇ ਆਪਣੀ ਨਾਗਰਿਕਤਾ ਤਿਆਗ ਦੇਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚਿੱਠੀ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬੇਵਤਨਾ ਐਲਾਨ ਕਰਦਾ ਹਾਂ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਭਾਰਤੀ ਨਾਗਰਿਕ ਨਾ ਸਮਝਿਆ ਜਾਵੇ, ਭਾਰਤ ਰਾਜ ਨੇ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਕਰਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਲਈ ਖਤਰਾ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। 1992 ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਵੋਟਾਂ ਦਾ ਡਰਾਮਾ ਕਰਕੇ ਬੇਅੰਤ ਸਿੰਘ ਸਰਕਾਰ ਬਣ ਗਈ, ਜਿਸ ਨੇ KPS ਗਿੱਲ ਨੂੰ ਕਤਲੇਆਮ ਕਰਨ ਦੀ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਛੂਟ ਦੇ ਦਿੱਤੀ। ਇਸ ਸਾਰੇ ਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਮੁੜਨ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ। ਉਹ ਮਈ ਦੇ ਅਖੀਰ 'ਚ ਪੰਜਾਬ ਮੁੜੇ ਜਦ ਜੇਠ ਵੀ ਤਪਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਅਤੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਸਿੱਖ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹਾਕਮਾਂ ਦੀ ਭੱਠੀ ਵੀ ਪੂਰੀ ਤਪੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਬੀਲਾ ਕਾਂਡ ਹੋਇਆ, ਜਿੱਥੇ 8 ਜੁਲਾਈ 1992 ਨੂੰ 30 ਘੰਟਿਆਂ ਤੱਕ ਚੱਲੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਵਿੱਚ 3 ਖਾੜਕੋਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ 6 ਪਿੰਡ ਵਾਸੀ ਮਾਰੇ ਗਏ।
तीन सिंघां नाल होए इस मुकाबले 1600 जवान तैनात किए गए सन। अगले दिन तरन तारण के SSP अजीत सिंह संधु ने दावा किया कि मरण वाले सारे खतरनाक अतवादी सन। पंजाब के प्रसिद्ध कवि संत राम उदासी ने 1970 पुलिस मुकाबले के सच बारे एक कविता लिखी सी। उस दे विच वो लिखता है कि सानू पता है साहां दा अंत साडा होना, नहर जां किसी ड्रेन दा पुल, मेरे दोस्त तो कैसा मुकाबला है, 100 बोक ते कल्ला सरों दा फुल। इन्हां नौ जणियां नूं पुलिस ने अगले दिन अणपछाते कह के तरन तारण म्यूनसिपल कमेटी दे शमशान घाट विच साड़ दित्ता सी। इस सारे मामले बारे सही तत्थ भाई जसवंत सिंह ने इंडियन एक्सप्रैस नूं दित्ते तां अजीत सिंह संधु दा सारा झूठ नंगा हो गया। 28 फरवरी 1993 नूं बाबा गुरबचन सिंह मानो चाहल दे पुलिस मुकाबले विच मारे जाण दी खबर आई। भाई खालड़ा ने शमशान घाट पहुँच के शरीर लैण दी कोशिश कीती पर पुलिस ने अणपछाता कह के संस्कार कर दिता। इत्थे ही भाई खालड़ा नूं शक होया कि उन्हां दे जिहड़े दो दोस्तां दी उग सुग नहीं मिल रही, उन्हां नूं ही इदां ही ना साड़ दिता गया होवे। इत्थों ही अणपछातियां लाशां दी सच्चाई दा पता लाउण दी मुहिम आरंभ होई। इस दौरान भाई जसवंत सिंह दा मेल जसपाल सिंह ढिल्लों नाल होया। उह 1985 विच दार्जिलिंग विच चाह दे बागां दी अफसरी छड्ड के पंजाब आ गया सी। उसका खाड़कुआ नाल भी चंगा मेल जोल सी ते उसने जस्टिस अजीत सिंह बैंस नाल मिल के मनुखी हक्कां लई काम कीता सी। भाई जसवंत सिंह ने उस नाल मिल के ह्यूमन राइट्स विंग तहत काम करना शुरू कर दिता। एक दिन अमृतसर विच भाई जसवंत सिंह दे घर बैठे उन्होंने मन में ख्याल आया कि शमशान घाटा अंदर साड़िया जांदियां लाशां दा रिकॉर्ड किते ना किते जरूर रख्या जांदा होवेगा। उन्हां दे मन में तरकीब सूझी कि दुर्गयाणा मंदिर के शमशान घाट जा के किसी तरह उत्थों के मुलाजमान तो जानकारी लैण का यतन किया जाए। उन्होंने मिथी व्यूंत मुताबक दो बंदे पहला शमशान घाट भेज दिते। उन्होंने उत्थे मौजूद बंदे नूं सुनेहा दिता कि उपर तो अफसर चैकिंग लई आ रहे ने। उन्होंने उत्थे जांदिया ही मुलाजम भूतनाथ नूं होर सवाल करन तो बाद पुछया कि लाशां दा कोई रिकॉर्ड भी रख्या जांदा है। वह कहिंदा कि हाँ जी, रजिस्टर विच बकायदा सूचना दर्ज की जाती है। वह विखाउण लई अंदर पिया रजिस्टर कढ लिया आ। रजिस्टर विच हर लाश बारे जानकारी दर्ज की गई सी। उन्होंने भूतनाथ नूं पैसे दे के बाजार तो पानी दियां दो बोतलां लियाउण लई भेज दिता। फिर फुरती नाल अपने एक साथी नूं बाजार भेज के उस रजिस्टर की फोटो स्टेट करवा ली। बस इस दे नाल ही अगली पड़ताल दे राह खुल गए। ये गल सामने आई कि उस काले दौर विच पंजाब पुलिस वल्लों नजायज़ हिरासत विच रखे हजारां सिखां नूं वख-वख तरां नाल कतल करके उन्हां दीआं लाशां लावारस करार दे के म्यूनसिपल शमशान घाटां विच सुट दित्तियां जांदियां सन ते झूठियां FIR दर्ज करके ते अपने पिट्ठू डाक्टरां तों झूठे पोस्टमार्टम करा के गलों गलावां ला दित्ता जांदा सी। दुर्गयाणा मंदिर दे एक शमशान घाट विच June 1984 तों लै के 1994 तक 2000 लाशां अणपछातियां कह के साड़ियां गईयां। मुख्यमंत्री बेअंत सिंह दे कार्यकाल दे पहले एक साल विच पुलिस ने इस शमशान घाट विच 300 लाशां लावारस कह के साड़ दित्तियां सन। पट्टी दे जैन सभा दे शमशान घाट विच 1986 तों 1994 तक एक ही शमशान घाट विच 1135 लाशां दा अणपछातियां कह के संस्कार किया गया। तरन तारण के शमशान घाट तो 1915 लाशां, अमृतसर शहर के शमशान घाट तो 2967 लाशां की सूची मिल गई। समुचे जिले अंदर 6017 लाशां अणपछातियां कह के साड़ियां गई। अंग्रेजी अखबार इंडियन एक्सप्रैस नूं भाई जसवंत सिंह खालड़ा ने सिखां की सिलसिलेबद्ध की जा रही नसलकुशी तो जाणू करवाया। पंजाब के उस समय के पुलिस मुखी KPS गिल ने लावारस लाशां साड़न के दावे नूं मूलों ही रद्द कर दिता। उसका कहना सी कि यह नौजवान विदेशों में शरण लई बैठे ने। भाई जसवंत सिंह ने अगले ही दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस करके गिल के झूठ का पर्दाफाश कर दिता ते उसने इस मसले ते खुली बहस की चुनौती दी।
उन्हां दे बयानां नाल बुच्चड़ां नूं सत्ती कपड़ी अग लग गई ते उह धमकियां देण ते उतर आए। एक दिन भाई खालड़ा अपने साथी राजीव रंधावा नाल पट्टी शहर के बाहर कचहरी वल तुरे जा रहे सन तो कांग्रसी MLA सुखविंदर सिंह बुट्टर ने उन्होंने दसिया कि परसों अजीत सिंह संधू मैनू कह रहा सी इसने मेरी नींद हराम की हुई है, जिथे 25,000 लाशों का हिसाब देना पऊ उत्थे एक होर सही। उन्होंने अमृतसर पहुँच के बयान जारी किया कि सानू मार के सच ते पर्दा पा नहीं होना। इस बयान के आधार पर बाद विच सुप्रीम कोर्ट विच पटीशन दाखिल की गई सी। कांग्रेस विधायक दल के एक जिम्मेवार आगू ने भाई खालड़ा कोल भेद खोलिया कि पुलिस के वड्डे अफसर ने खालड़ा नूं मारन की मंजूरी कांग्रेस के वड्डे लीडर कोलों लै ली है। इस ते उन्होंने कहा कि मेरी जमहूरीयत पसंद लोगों को बेनती है कि जेकर मैनू खत्म कर दिता गया तो इसलिए किसी पुलिस कैट या हेठले दर्जे के मुलाजम को जिम्मेवार ठहराने की थान मुख्यमंत्री बेअंत सिंह ते KPS गिल नूं दोषी मन्निया जाए। 1995 विच मनुखी अधिकारां बारे बोलण लई भाई खालड़ा कनेडा जा पुजे। उत्थे उन्होंने दस्या कि किवें पुलिस ने 25,000 नौजवानों घरां तों चुक के तसीहे देण तों बाद कतल कर दिता ते घरदियां नूं लाशां भी नहीं दित्तियां। भाई जसवंत सिंह जून 1995 एक बार फिर कनेडा गए तो कनेडा के पतवंतियां सामने बोलदियां भारत सरकार के झूठ नूं नंगा किया। कनेडा च वर्ल्ड सिख आर्गेनाइजेशन के निष्काम सेवक अजीत सिंह सोहता नाल गल करदिआं उन्हां कहा कि गुरु के सिख होण दे नाते इंसाफ लई आवाज़ बुलंद करना साडा फर्ज बनता है। इस दुनिया विच सदीवी तौर पर किसी ने बैठे नहीं रहना, सानू यह जीवन इस लई मिलिया कि असी पंजाब अंदर हर रोज़ कोहे जा रहे मारे ते लापता किते जा रहे अपने भैण भरावां दे दर्द नूं वंडाईए। 31 अगस्त 1995 नूं सिख खाड़कुआं ने मुख्यमंत्री बेअंत सिंह नूं मनुखी बंब बन के उड़ा दिता। इस नाल जालम पुलिस अफसरां दे घरां विच मातम छा गया। इस तों बाद तरन तारण दे SSP अजीत सिंह संधू ने अपने अफसरां नाल मीटिंग करके कहा कि हुण पाणी गल तों उपर आ गया है, जिस करके जसवंत सिंह खालड़ा ते उसदे साथियों नूं चुप कराउणा समय की लोड़ बन गई है। भाई जसवंत सिंह दे साथियों ने उन्हां नूं कुछ समय लई टल जाण दा मशवरा दिता, पर उह कहिंदे कि जेकर जान किसी मानववादी कार्ज दे लेखे लगती है तो इस तों सुभागी गल होर कड़ी हो सकती है। छे सितंबर 1995 का दिन आम वांग चढ़िया। बच्चियां नवकिरण कौर ते जपनीत सिंह नूं स्कूल भेज के बीबी परमजीत कौर गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी लई अपनी ड्यूटी वास्ते पैदल ही चले गए। उस वेले भाई खालड़ा अपने घर के बाहर अपनी कार धो रहे सन। 9:10 ही होए होणगे कि जदों चिट्टे रंग की सुजुकी मरुति वैन अचानक घर के सामने आ खड़ी हुई। कुछ सकिंटां दे वखवे बाद एक चिट्टी जिप्सी होर आ गई। दोवां गड्डियां चों 5-6 बंदे बाहर निकले ते भाई जसवंत सिंह उत्ते झपट पए। उन्हां नूं धू के गड्डी विच सुट लिया ते फरार हो गए। बाद विच पता लगा कि इस टोले विच 8 पुलिसीए जिन्हां विच अशोक कुमार DSP भिखीविंड, सुरिंदरपाल सिंह SHO सरहाली, सतनाम सिंह SHO झवाल, जसबीर सिंह SHO मानो चाहल, प्रिथीपाल सिंह हौलदार मानो चाहल, रछपाल सिंह SHO कंग, सुरिंदरपाल सिंह SP तरन तारण ते अमरजीत सिंह ASI शामिल सन। बीबी परमजीत कौर ने भाई जसवंत सिंह नूं अगवा करन ते उन्हां दी गैर कानूनी हिरासत चों रिहाई वास्ते रिट पटीशन पा दित्ती, जिस विच अजीत सिंह संधू नूं सीधे तौर ते दोषी नामजद किया गया। 15 दसंबर 1995 नूं सुप्रीम कोर्ट ने CBI नूं पड़ताल करन दा हुक्म दिता। 30 अक्तूबर 1996 नूं CBI ने पटियाला विखे तरन तारण के 9 पुलिस अफसरों विरुद्ध दोष पत्र दाखिल किया, जिन्हां विच तरन तारण के SSP समेत 2 DSP, 4 SHO, 1 ASI ते एक हौलदार शामिल सन। हैरानी की गल यह है कि CBI ने किसी भी मुलाजम को गिरफ़्तार करने तो बिना ही पड़ताल मुकम्मल करने का दावा किया। 20 अगस्त 2004 नूं हाईकोर्ट ने मुकदमे की कार्रवाई में बिना वजह लमकाउण का तिखा नोटिस लैंदिआं सैशन कोर्ट नूं 6 महीने अंदर मामला नबेड़न की हदायत की। 18 नवंबर 2005 पटियाला के वधीक जज भुपिंदर सिंह ने 9 विचों
6 ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਸੁਣਾ ਦਿੱਤੀ। ਸਿਰਫ 2 ਨੂੰ ਹੀ ਉਮਰ ਕੈਦ ਹੋਈ। ਬਾਕੀਆਂ ਨੂੰ ਭਾਈ ਖਾਲੜਾ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦੇ ਇਰਾਦੇ ਨਾਲ ਅਗਵਾ ਕਰਨ ਦੇ ਦੋਸ਼ ਵਿੱਚ 7-7 ਸਾਲ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਸੁਣਾਈ ਗਈ। 8 ਅਕਤੂਬਰ 2007 ਨੂੰ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਨੇ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਵਿਰੁੱਧ ਕੀਤੀ ਅਪੀਲ ਨਾ ਸਿਰਫ ਰੱਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਸਗੋਂ 5 ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਵਧਾ ਕੇ ਉਮਰ ਕੈਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। 4 ਨਵੰਬਰ 2011 ਨੂੰ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਨੇ 5 ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਦੀ ਉਮਰ ਕੈਦ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਘਟਾਉਣ ਦੀ ਅਪੀਲ ਖਾਰਜ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ 16 ਸਾਲ ਚੱਲੀ ਕਾਰਵਾਈ ਦਾ ਅੰਤ ਹੋ ਗਿਆ। ਪਰ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਰਕਾਰੀ ਏਜੰਸੀਆਂ ਅਤੇ ਅਦਾਲਤਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੇਨਕਾਬ ਹੋ ਗਏ।